जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे हैं। तो आज हम करेंगे Logitech X50 और JBL Go Plus के बीच में कंपैरिजन देखेंगे। इन दोनों का साउंड, प्राइस और स्पेसिफिकेशन कंपैरिजन करके कि दोनों में से कौन सा अच्छी साउंड प्रोड्यूस करता है, कौन सा बाय करना चाहिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम Logitech X50 की। तो ये आता है 3 वाट का स्पीकर के साथ और JBL Go Plus भी आता है 3 वाट स्पीकर के साथ। इसके कंट्रोल के लिए आपको 3 बटन दिए गए हैं। वॉल्यूम के लिए प्लस एंड माइनस साइड में, और बीच में दिए गया है इसका पावर ऑन ऑफ स्विच। साथ में यही है ब्लूटूथ पेयरिंग बटन। इसको लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो जो है ब्लूटूथ पेयरिंग मोड में ये आ जाएगा। एक बार प्रेस करेंगे तो ये पावर ऑन ऑफ करेगा। इसको प्रेस करेंगे तो पावर ऑन, इसको प्रेस करेंगे तो पावर ऑफ। वहीं कंट्रोल के लिए बात करें तो JBL Go Plus में आपको ऊपर की तरफ सारे कंट्रोल मिल जाते हैं। इसमें आपको सॉन्ग प्ले एंड पॉज बटन अलग से मिल जाता है, वॉल्यूम कंट्रोल बटन मिल जाते हैं, और इसमें मिल जाता है आपको एक ब्लूटूथ पेयरिंग बटन अलग से। साथ में दिया गया है इसका पावर ऑन ऑफ स्विच। वहीं बात करें Logitech X50 की तो इसमें एक डिसएडवांटेज है, वो है इसमें माइक इनबिल्ट नहीं दिया गया है। वहीं JBL Go Plus में आपको माइक इनबिल्ट दिया गया है। तो इसमें मटेरियल जो है वो प्लास्टिक का यूज़ किया गया है, और पिछली साइड ये जो है ये रबड़ का मटेरियल यूज़ किया गया है। पीछे दी गई है Logitech की ब्रांडिंग। तो सामने की तरफ आपको मिल जाती है ग्रिल जो है प्लास्टिक की, और ये 3 कलर में अवेलेबल है, पर्पल और ऑरेंज, ब्लैक एंड ग्रे एंड वाइट एंड ब्लैक। और ये JBL Go Plus जो है ये भी 3 कलर में अवेलेबल है, रेड, ब्लू एंड ब्लैक। तो ये दोनों जो हैं 3 कलर में अवेलेबल हैं। तो बात करें दोस्तों दोनों की बैटरी बैकअप की, तो कंपनी दोनों ही स्पीकर का जो है बैटरी बैकअप क्लेम करती है 5 आवर का। वहीं रियल यूज़ में Logitech जो है आपको दे देता है 4 घंटे का बैटरी बैकअप। वहीं JBL Go Plus आपको जो देता है 5 घंटे का बैटरी बैकअप बड़े आराम से बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ मिल जाती है आपको ब्लूटूथ और ऑक्स की कनेक्टिविटी Logitech में, और JBL Go Plus में भी आपको मिल जाती है ऑक्स एंड ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी। साथ में माइक्रो USB चार्जिंग पॉइंट दिया गया है। और बस जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है, Logitech में आपको माइक इनबिल्ट नहीं मिलता है, वहीं मिल जाता है आपको JBL Go Plus में यहाँ पे माइक इनबिल्ट। तो आइए दोस्तों इन दोनों का जो करते हैं साउंड कंपैरिजन। हम कुछ सॉन्ग इन पे प्ले करेंगे और देखेंगे कौन सा अच्छी साउंड प्रोड्यूस करता है, कौन सी अच्छी बेस प्रोड्यूस करता है, और किसकी साउंड ज़्यादा बेस्ट एंड इफेक्टिव है। तो दोस्तों साउंड टेस्ट शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने हेडफोन जो हैं वो पहन लें, ताकि आपको साउंड का सही से जजमेंट हो सके। तो आइए शुरू करते हैं साउंड कंपैरिजन। बट कंपैरिजन शुरू करने से पहले आपसे फिर से निवेदन है कि आप जो हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आपको ऐसी ही कंपैरिजन वीडियो जो हैं देखने को मिलती रहें। तो आइए शुरू करते हैं तो दोस्तों JBL जो है वो क्रिस्टल क्लियर है। एक एक बीट इसकी हर एक आप जो है वो क्लियर और क्रिस्प सुन सकते हैं। वहीं Logitech X50 में जो है वो डिस्टोर्शन है बहुत ज़्यादा मिड्स और बेस में। इसके हाइज क्लियर हैं, वोकल भी बहुत अच्छे हैं, बहुत क्लियर हैं, बट इसके मिड और जो बेस है वो उतनी क्लियर नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा डिस्टोर्शन है। तो क्लैरिटी के मामले में JBL Go Plus क्लियर विनर है, और Logitech X50 जो है वो वोकल्स और हाइस के मामले में सही है, बट बेस और मिड के लिए वो थोड़ा सा पीछे रह जाता है। तो आइए थोड़ा सा और सुनते हैं, फिर डिसाइड करते हैं कि दोनों में से कौन सा बेस्ट रहेगा।
To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, तो दोस्तों दोनों का कंपैरिजन करके हमने देख लिया, दोनों में सॉन्ग प्ले करके हमने देख लिए। तो लॉजिटेक X50 जो है इसमें डिस्टोर्शन है बहुत ज़्यादा, और JBL Go Plus जो है वो क्लियर है। तो यहाँ क्लियर विनर जो है JBL Go Plus है, लॉजिटेक बहुत पीछे रह जाता है क्लैरिटी के मामले में, बेस के मामले में भी। तो बेस और क्लैरिटी क्रिस्टल क्लियर क्लैरिटी जो है वो आपको मिलती है JBL Go Plus में, और लाउडनेस और हाइज इसके अच्छे हैं। तो अगर आप पे डिपेंड करता है, मेरे हिसाब से तो आपको JBL Go Plus में जाना चाहिए इस प्राइस पॉइंट में। बहुत अच्छा मटेरियल, बहुत अच्छा साउंड और बहुत अच्छा इसका बैटरी बैकअप है, कहीं से भी आपको डिसपॉइंट नहीं करेगा JBL Go Plus। और लॉजिटेक जो है मुझे उतना पसंद नहीं आया। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा आपको कंपैरिजन? आप क्या सोचते हैं इन दोनों स्पीकर के मामले में, और आपको कौन सा अच्छा लगता है? तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं मुझे, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब इस चैनल को आगे बढ़ाने में मदद कर सकता है। तो थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।